जंगल की गहराइयों में जहां कदीम दरख्त आसमान को छूते थे, एक बड़ा रंगीन तोता रहता था। इसकी परवाज हुआ में एक खूबसूरत रक्स की मानिंद थी। इसी जंगल में एक ताकतवर डायनासोर भी रहता था, जिसकी मौजूदगी से जमीन कांप उठती थी। वो अपनी दुनिया में मगन था। एक दिन उन दोनों का आमना सामना हुआ और एक गलतफहमी ने उन्हें लड़ाई पर मजबूर कर दिया। उनकी लड़ाई ने जंगल को हिलाकर रख दिया, हर तरफ शोर और धूल छा गई। लेकिन फिर एक लम्हे के लिए सब कुछ थम गया और उन्होंने एक दूसरे को मुख्तलिफ नजर से देखा। उन्हें एहसास हुआ कि वो दुश्मन नहीं बल्कि एक दूसरे के साथी बन सकते हैं। और यूं एक तोता और एक डायनासोर जो कभी लड़े थे, अब गहरे दोस्त बन गए।